रिमज के चाह पेटी लावा मिनट मार करीब के जी अदा केड़ा आंबे साजिद भाई ये सिंधड़ी आंबे अदा सिंधड़ी आंबे यार सिंधड़ी आंबे हां वाह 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 पो मेरे पियो ये किरे ना बैठे पक्के आंब किसे यार वन किरे ना मेरी करी मत पा इने को किसे पा मेरे पक्के एक पास एक जना बैठे यार खौसी है बुढ़ा बंदा है ना खावे क्या मैं एक ही खाने खाता आ जाना आओ इको ये अब भाई कुछ खावा दे सारा तू खाती हो नहीं बोले दाम खा गई कल मैं क्या किता खाता हां एक एक पक्का पर खंडा पिया में नहीं खावा दे खावा यार मैं सोच रहा क्यों सोच खास की दे बात जो खास की दे क्यों नहीं तेरी जाऊ खास जो की दे चकरा वही ना है क्या सवेरे लमा आप सुनने आता है काम भी नहीं से पक्का में भाई यार बुढ़ा बंदा है को कोई ना क्या कर सके भाई को यार कहीं नहीं का मेरे हाथ से कोई का नहीं आया मैं के खावे करी मैं तू खजवावे थे यार वो खास की जैसी है भाई अनवर लटोर करी बस अनवर लटोर उड़े बला उछले में क्यों मेरे किने का गट्टू ने मुंह साट है किने का गट्टू ने मुंह साट ये तक मरे ने करी बाज का ये तक मारण चाहने तक
था हल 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 जी बच्चे मैं एक में गलती की है भाई अच्छा हल के दे हल हां तो तू भाई के दे ते मुंडे रखता खड़ा ताड़ा अच्छा हां अगला खड़ी खड़ी में बुलाओ जाते हां उड़ो थी हट में हां हां बना रहा हां हटिया गलती की थी को बल गलती सब अंदरो हां अंदर गलती की थी इन्हें को सारे आप जरा चाय चाहता नहीं वो खास की दई भाईवाल नहीं क्या तू मैं भाईवाल नहीं मिकी में ये ता विवाह नहीं तुम कोई विवाह कर में तुम यार अक्कल कर बडायो को अंब खावण कोई आप ही नहीं खावे जेरा बात बारे अच्छा पा वाला खा वाला तू वाला कच्चे आम नहीं ना जले पक पवन बाद खावी भाई यार छो तो खावण साजद खावण है गरीब है खावण गरीब मरे गरीब है खावण नहीं ना कोई यार खावण है भाई साजद खावण है बेना में हां खा तू खा खा मारे चक मार मार वो खत की दे दी अक्कल कर भाई क्या है साजद खावण है भाई गरीब आम खंडन पीछे कच्चे भाज में पीछे ठीक है काम करवाना बैठे यार काम करवाना बैठे मैं को देना चाहिए मैं को आप खावण अदा अपना आम चाहिए मैंने अपना हिसाब देना माय को आम बदेसा माय को जाओ बदेसा याद करे थे यारी नहीं होती बड़ा तेरे को खंदा पे अंबली ना खावे मालिक ना खावे ना असा जोगी खा दिए कम अरे भाई का ये गा अंबा को फेरा मार के रहो अंबली ना छिलोड़ जो भी आवे चाहिए मन कौन वो कामी ये वाला तो ना कामी अंब ये देखा अंधा थे वो देखिए जरा को छिलोड़ा ने वो खागा कीमती अंब है भाई यार की कुछ चुनिया था देख चार कर बैठे हां मिनट मारा कर यार काम दे टाइम का मैं चावा वो पेटे सारे चाहिए 15-16 जने ला जाने की ज्यादा चाहिए पंजा पेटी वाला थे छोरा हम दिन चलाइया तिखे आदा लटोरे 60 पेटी ला थे वो चावा तिखा थी
मैं मठा ही बहुए दा पता नहीं चक्कर क्या सारा दे आम चरदा रह गई अजानी सोस्तिया बेटी लंघन बेटे की वे ना खावा आम तो क्या है हाँ ए आम भाई खंदा ही किलो दा बस सही हुन उठी पेटी रखा उठी करी बच गए चाह पेटी लावा मिनट बार क्या हाल है ठीक हो चाह करी भाई खर्चा तो यार ये सब सब खाने दो ना तो कुछ लेगा सब पूरी ठीक है फिर भी नहीं पूरी आज तक बताओ दीवार